दुनिया की टॉप 3 फास्टेस्ट बाइक जिनकी रफ्तार इतनी तेज है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। ये बाइक अगर किसी रोड पर अपने टॉप स्पीड पर चले तो इन्हें आप अच्छे से देख भी नहीं पाओगे। वैसे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी एक बाइक लवर हो तो अपनी फेवरेट बाइक का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। सो नंबर 3 पर आती है डुकाटी पैनिगाले V4R जिसकी टॉप स्पीड है 299 किलोमीटर पर आवर और ये बाइक 0 से 100 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार मात्र 3.1 सेकंड्स में ही छू सकती है। नेक्स्ट नंबर 2 पर आती है हम सबकी फेवरेट बाइक निंजा H2 जिसकी टॉप स्पीड है 322 किलोमीटर पर आवर और ये बाइक 0 से 100 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार मात्र 2.8 सेकंड्स में ही छू सकती है। अब लास्ट नंबर 1 पर आती है निंजा H2R जिसकी टॉप स्पीड है 400 किलोमीटर पर आवर।